क्या आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए थी? क्या आपने कभी खुद से कहा कल से बदलूंगा, अब बस बहुत हो गया, मगर फिर वही मामूल, वही काम, वही पुरानी आदतें। किताब द पावर ऑफ हैबिट हमें ये बताती है हम वो नहीं जो हम सोचते हैं, हम वो हैं जो हम बार बार करते हैं। एक्सीलेंस इज़ नॉट एन एक्ट बट अ हैबिट। ज़िंदगी में हर बड़ी तब्दीली एक छोटे लम्हे से शुरू होती है। जब आप आदतों को समझाना शुरू करते हैं, हर आदत एक लूप होता है, क्यू, रूटीन एंड रिवार्ड। अगर आप इसको तोड़ना सीख जाएं तो आप किसी भी आदत को बदल सकते हैं। और सबसे बड़ी ताकत है आपकी विल पावर, आपकी कुव्वत इरादी। ये एक मसल की तरह है, जितना ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना ही मजबूत होगा। तो अगर आप वाकई बदलना चाहते हैं तो ये बात याद रखो, चेंज माइट नॉट बी फास्ट एंड इट इज़न्ट ऑलवेज ईजी बट इट्स ऑलवेज पॉसिबल। आदतें वो की हैं जो कामयाबी, सुकून, सेहत और खुद एतमादी का दरवाज़ा खुलती हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल वापस चाहते हैं तो आज एक नई आदत से शुरुआत करें, क्योंकि किस्मत नहीं, आदतें सब कुछ बदलती हैं। और फॉलो करें हमारे चैनल को ऐसे और ज़्यादा वीडियोस के लिए, और अपनी ज़िंदगी को नई से मत दो।